हेलो दोस्तों, ये हमारी टाटा अल्ट्रोज डीजल गाड़ी है। देख सकते हैं इसका एसी कंप्रेसर हमने खोला है, जो कि एसी कंप्रेसर इसकी काम नहीं कर रही थी, एसी नहीं चल रहा था। तो दोस्तों हम इसमें नया एसी कंप्रेसर डालेंगे। देख सकते हैं ये हमारी नई वाली पार्ट है, एसी कंप्रेसर। तो दोस्तों इसे हम उसमें फिटिंग करेंगे। तो फाइनली दोस्तों हमने एसी कंप्रेसर कुछ टाइमों के बाद फिटिंग कर दिए हैं और देख सकते हैं ये हमारी गाड़ी स्टार्ट है। एसी गैस वगैरह डाल के हमने एसी का कूलिंग चेक कर लिया है। एसी बहुत बढ़िया काम कर रही है अब। तो दोस्तों ये हमारी गाड़ी अब रेडी हो चुकी है।